तो क्या आपने भी ग्रेनारो का P10 माइक ख़रीदा है, जल्दी में परचेज किया है, लेकिन वो मोबाइल से कनेक्ट नहीं हो पा रहा है? तो क्या है उसमें इशू, क्यों नहीं वो कनेक्ट हो पा रहा है? आइए जानते हैं। आज हम आपको बताएंगे कि वो क्यों नहीं कनेक्ट हो रहा है। अगर आपका भी मोबाइल आपके माइक से कनेक्ट नहीं हो पा रहा है तो बने रहिए इस वीडियो में। मैं पूरा फुल प्रोसेस बताऊंगा कि क्यों कनेक्ट नहीं हो पा रहा है। तो रिसीवर जो होता है वो मोबाइल से आपके कनेक्ट नहीं हो पाता है, जिससे आपका माइक जो है रिकॉर्ड नहीं कर पाता। तो अगर आपकी भी ये समस्या आ रही है तो बने रहिए इस वीडियो में। मैं आपको फुल प्रोसेस बताऊंगा कि कैसे आप माइक को कनेक्ट कर पाएंगे। तो चलिए मोबाइल के होम स्क्रीन पर। तो हम आ गए हैं मोबाइल के होम स्क्रीन पर। तो हमें करना क्या है कि सबसे पहले आपको सेटिंग पे चले जाना है। तो हमने सेटिंग पे चले गए हैं। यहाँ पे आपको ऊपर में सर्च करना है OTG सर्च करेंगे, ठीक है, इस प्रकार से। और OTG यहाँ पे इनेबल कर देंगे, ऑन कर देंगे, ठीक है। व्हेन enabled the phone can be connected to a flash storage device drive or charges another device, the OTG function will be disabled automatically if not used for 5 minutes। तो आप लोग का ये OTG जो है कनेक्ट नहीं होता है क्योंकि ये बंद होता है। अगर ये ऑन नहीं रहेगा तो आपका ये जो रिसीवर है ये मोबाइल में लगाने पे ये सपोर्ट नहीं करेगा, जिस कारण से आपका माइक जो है ये जब सपोर्ट नहीं करेगा तो इसमें देखिए ये रिसीवर में एक इसमें लाइट जो है जलता है। अगर वो कनेक्ट नहीं होगा तो लाइट नहीं जलेगा, अगर कनेक्ट है तो लाइट जलेगा। तो ये OTG ऑन कर देंगे आप तो ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो जाएगा। और जब कनेक्ट हो जाएगा तो ये माइक से फिर कनेक्ट हो जाएगा और वॉइस जो है आप रिकॉर्ड कर सकते हैं। अगर कनेक्ट नहीं होगा तो वॉइस रिकॉर्ड नहीं होगी। तो बस इतना ही आपको करना है कि OTG जो है ये ऑन कर लेना है, ठीक है। और इसको जैसे ही ऑन करेंगे आपका जो है रिसीवर कनेक्ट हो जाएगा मोबाइल से, और मोबाइल से रिसीवर जब कनेक्ट हो जाएगा तो आप ये माइक से भी कनेक्ट हो जाएगा और आप अच्छे से रिकॉर्ड कर पाएंगे। तो आशा करते हैं कि आप लोग को ये जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर इस जानकारी से आपको थोड़ा भी लाभ हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसे ही वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करें। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।